नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक खांसी और जुकाम का एक रामबाण इलाज, जिसे आप घर की चंद चुनिंदा वस्तुओं से ही बना लेंगे और इसको बनाना बहुत ही आसान है। गला दर्द होने पर हम फटाफट डॉक्टर के पास भागते हैं, जिसका खर्चा 500 से लेकर 700-800 रुपये तक आ जाता है और इस काढ़े बनाने का खर्चा केवल 10 रुपये है। ना इसका कोई साइड इफेक्ट है। इसको बनाना चंद मिनटों का ही खेल है। चलो शुरू करते हैं आगे का वीडियो। सबसे पहले मैंने 1 इंच की अदरक की ये गांठ ली है और हमें क्या करना है, इसको पहले छील लिया है और इसको मैंने साफ कर लिया है। अब इसको मैं कद्दूकस में बिल्कुल बारीक बारीक कस लूंगा। देखिए दोस्तों, ये हमारा अदरक, मैंने इतना इसमें अदरक ले लिया है। अब ये मैं एक खाली बर्तन में 1 कप पानी डाल रहा हूँ और मैं इसको एक गैस पे रख दिया है। ध्यान रहे दोस्तों, इस गैस को हमने सबसे धीमी आंच पे ही रखना है। अब मैं इस अदरक को इस अपने बर्तन में डाल दिया। ध्यान रहे, हमें इसे तकरीबन 8 से 10 मिनट तक ही पकाना है। यह अर्क इतनी देर में आधा रह जाएगा और यह वीडियो आपको अंत तक देखना है। मैं लास्ट में इसका सबसे जरूरी इंग्रेडिएंट बताऊंगा, तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे। अब हम इसको छलनी में से छान लेंगे। आप चाहें इस अदरक को बाद में आप सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने क्या किया है, मैं अब इसमें डालूंगा एक हनी हमारे इसके लिए, खांसी को दूर करने के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें हम तकरीबन 1.5 चम्मच शहद डालेंगे। ये देखिए, मैं शहद डाल रहा हूँ। ये अब हम इसमें मिला लेंगे। दोस्तों, ये मेरा वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें भी मैं एक जो सबसे जरूरी इंग्रेडिएंट है वो नहीं बताया है। आप इसको देखिए, हनी से हमारा गला और बिल्कुल ठीक हो जाएगा और इसकी मेरी गारंटी है कि आप जब ये अगले दिन आप उठेंगे, जब इसको लेके रात को सोते टाइम, तो इससे आप देखेंगे कि हमारा गले का दर्द ठीक हो गया है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ सबसे जरूरी इंग्रेडिएंट जो इसमें डालना है, उसका क्या फ़ायदा है आपको, इसको मैं बताता रहूँगा बीच में। इसमें सबसे जरूरी इंग्रेडिएंट है नींबू। हम इसमें नींबू डाल, देखिए मैंने ये नींबू लिया है, 1 नींबू लिया है मैंने, और इसमें हम नींबू डालेंगे। नींबू से क्या होता है कि हमारी जो नस नाड़ियाँ होती हैं बिल्कुल खुल जाती हैं। जो हमारे इसमें कफ है जो जम जाता है नस में, वो इसको बिल्कुल साफ़ कर देगा। ये मैंने इसका नींबू डाल दिया है। ये देखो, आधा नींबू ये डाला और आधा और मैं डालने जा रहा हूँ। देखिए, और मैंने इसको मिला दिया। ये अब हमारा ये काढ़ा बिल्कुल तैयार हो गया है। दोस्तों, इसको अगर आप पिएंगे तो आप रात को लीजिए सोते टाइम, और जब सवेरे उठेंगे आपके गले का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ये हमारा काढ़ा बिल्कुल तैयार हो गया है। दोस्तों, इसको याद रहे, हमने गरम गरम ही लेना है। तो दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार नुस्खों के साथ अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।